वेलकम टू ज्ञान मंदिर टेम्पल। ज्ञान मंदिर टेम्पल में आपका स्वागत है दोस्तों। तो आज हम आपको बताएंगे कि बिहार ITI कैट 2019 का रिज़ल्ट जो है जारी हो गया है। तो चलिए हम आपको बताते हैं बिना देरी किए हुए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से ओपन कर लेंगे साइट को अपने बिहार, यानी लिखेंगे यहाँ पे BCEC बोर्ड bihar.gov.in अपने ब्राउज़र पे जाएंगे और ओपन करने के बाद इसको यहाँ से क्या करना है, आ जाने जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने ये 3 नंबर जो लाइन है आपका यहाँ पे दिख रहा है, ऑनलाइन काउंसलिंग पोर्टल ऑफ ITI कैट। तो इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक पेज नया खुलेगा। जैसे कि आपके सामने जो ये पेज यहाँ पे दोस्तों खुल गया और यहाँ पे देखिए तो प्रोविजनली सीट अलॉटमेंट लेटर रिजल्ट ऑफ ITI कैट 2019। तो ये डायरेक्टली जो है इज हियर बाई पब्लिश्ड, यानी ITI कैट अलॉटमेंट लेटर जो है आपका वो आपका आज पब्लिश्ड हो गया है। तो चलिए हम आपको बिना देरी किए हुए इसका अप्लाई जो है कैसे करेंगे, ये सारे डाउनलोड कैसे करेंगे, तो ये सारे चीज़ हम आपको बताते हैं। अभी तक आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और लाइक करें। चलिए तो आगे हम यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करते हैं। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने दोस्तों यहाँ पे सबसे नीचे आ जाइएगा, तो यहाँ पे आपको जाएगा डाउनलोड प्रोविजनली अलॉटमेंट लेटर, डाउनलोड प्रोविजनली अलॉटमेंट लेटर ऑफ द ITI फर्स्ट काउंसलिंग। तो इस पर आपको यहाँ पे दोस्तों आपका आ जाएगा। यहाँ पे क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपसे पूछा जाएगा कैंडिडेट लॉगिन। तो यहाँ से आपको ITI कैट वगैरह, और जैसे कैंडिडेट लॉगिन आप ITI कैट चूज करेंगे, अपना रोल नंबर डालेंगे यहाँ पे, उसके बाद अपना पासवर्ड डालेंगे यहाँ पे दोस्तों। तो ये आपका हो गया, इसमें रोल नंबर हो जाएगा, इसमें आपको पासवर्ड हो जाएगा और यहाँ पे आपको इंटर सिक्योरिटी यानी जो ये टाइप दिया गया है कैप्चा, तो इस कैप्चा को आपको यहाँ पे टाइप करना। कैप्चा टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है। यहाँ जैसे आप साइन इन पे क्लिक करेंगे वहाँ से आपको आ जाएगा। तो चलिए हम एक करके बताते हैं आपको कैसे करना है। अट्ठासी 60 35। तो दोस्तों यहाँ से हम यहाँ पे कैप्चा को डाल दिए। अब यहाँ से साइन इन करते हैं। तो साइन इन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका आ जाएगा योर एक्सेसिंग वेबसाइट एड्रेस वगैरह दिखा रहा है, योर सजेस्टेड रीचेक योर रजिस्ट्रेशन डिटेल्स। तो यहाँ से हमें बोल रहा है अवेलेबल चॉइस हो गया, प्रोफाइल हो गया, होम हो गया, फिल्ड चॉइस, अलॉटमेंट लेटर दोस्तों। तो यहाँ पे आपको अलॉटमेंट लेटर जो यहाँ पे आपको मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना, क्लिक करके देखना है। अब यहाँ पे बोला कि यू हैव नॉट अलॉटेड एनी सीट इन करेंट राउंड, यानी यहाँ पे बोला गया है कि ये जो कंटेंट है यानी जो जिसका आया है उसको यहाँ पे सिलेक्ट नहीं किया गया है। तो चलिए इस टाइप से आपको क्या करना है कि दोस्तों अपना अलॉटमेंट लेटर आप डाउनलोड कर सकते हैं और आगे हम आपको बताएंगे कि अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के बाद क्या करना है। चलिए तो अभी तक आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, अपने और दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो आपको कैसा लगा। आप सुबह से ही इंतज़ार कर रहे थे, इंतज़ार पे इंतज़ार, यानी डेट पे डेट, तारीख पे तारीख, आज हुआ आपका इंतज़ार ख़त्म। तो आप ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं अपना ITI का अलॉटमेंट लेटर। तो आपको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियोज़। फिर मिलते हैं नए वीडियोज़ के साथ। अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले। यहाँ से हम इसको लॉग आउट कर लेते हैं दोस्तों, काम नहीं है, देखते हैं फिर इसको बताएंगे कि आपका जो अलॉटमेंट लेटर इस बार नहीं आया तो इसको कैसे हम दूसरी बार में इसको डाउनलोड करेंगे।